हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप लोग। तो फ्रेंड्स, आज हमारे पास एक लेनोवो का सेट है। ये वाइब K6 नोट है या फिर K8 नोट, इसका एक्चुअल नाम तो पता नहीं चला है, लेकिन इनमें से ही कोई एक है। बैटरी का मॉडल नंबर है इसका BL270। ओके फ्रेंड्स, तो इसमें दो समस्या है। पहले तो चार्जिंग इश्यू है, इसमें चार्जिंग सॉकेट इसका खराब हो रहा है, और दूसरा इसमें शायद स्पीकर या माइक, क्योंकि जिसका है वो सही से बता नहीं पाया कि इन दोनों में से क्या खराब है। तो पहले चार्जिंग बनाते हैं, उसके बाद इसका नेक्स्ट वीडियो में बनाऊंगा जिसमें चेक कर लेंगे क्या खराब है और उसका सॉल्यूशन डालेंगे। ओके, तो वीडियो का एंड तक जरूर देखना। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर लेना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और बेल आइकन को प्रेस कर लेना, ताकि आगे ना अपडेट्स आपको इजीली अवेलेबल हो जाए। तो ज़्यादा लंबा ना बने वीडियो, इसलिए मैंने इसको पहले ही खोल रखा है। बस थोड़ा बहुत खोलना है। जैसे अगर आप न्यू फोन खोल रहे हैं तो नॉर्मली पहले ये हमें अलग करना होगा, जो कि इस पे शायद चिपका हुआ आता है। ओके, तो पहले इसे अलग कर लेना आप नॉर्मल हीटिंग वगैरह लगा के, उसके बाद ही इसे खोलना। ये दरअसल इस पे लगा हुआ आएगा कुछ इस तरह से। ओके गाइस, तो पहले इसे हल्की हीटिंग लगा के इसे खोल लेना। उसके बाद शायद एक आध बोल्ट यहाँ हो तो उनको खोल लेना। उसके बाद अपने को ये सेक्शन खोलना है चार्जिंग के लिए। ओके, तो ये अलग हो जाएगा कुछ इस तरह से। हमें ये पत्ता बाहर निकालना होगा इसका, चार्जिंग का जो है ये स्ट्रिप। पहले इसे बाहर निकाल लेते हैं। ओके, तो ये सॉकेट खराब हो चुका है, आप देख सकते हैं। चार्ज कर नहीं रहा है, ये डैमेज है। तो सबसे पहले तो हम सॉकेट ही चेंज करेंगे इसका। पहले हम इसको अलग कर लेते हैं। अलग हम इसको हॉट गन की मदद से ही करेंगे। और फ्रेंड्स, इसका माइक थोड़ा संभाल के, इस पर माइक डिजिटल माइक है, अगर हीटिंग वगैरह लगेगी तो ये खराब हो सकता है। तो इसको थोड़ा हम कवर कर देंगे पहले ही, ताकि ये खराब ना हो, कुछ इस तरह से। और फ्रंट में भी यहाँ से इसका साउंड जाता है माइक का, यहाँ आप देख सकते हैं हल्का सा होल है, यहीं से आवाज आती, तो हम इसे भी कवर कर लेंगे ताकि हीटिंग के दौरान इसमें हीट ना जाए, वरना माइक तुरंत खराब हो जाएगा। ओके, चार्जिंग सॉकेट पे ही हीट लगाकर हम इसे अलग कर लेंगे, क्योंकि सॉकेट की जैसे हमें कोई जरूरत नहीं है। और सेट करते वक्त हम आयरन से सॉकेट सेट करेंगे नया। ओके, तो इसको पहले मैं अलग कर लेता हूँ। ओके फ्रेंड्स, तो इसको हमने अलग कर दिया है। प्रिंटे वगैरह बिल्कुल सही है। नॉर्मली हम इस पे चार्जिंग सॉकेट लगाएंगे, तो मैंने एक चार्जिंग सॉकेट ऑलरेडी तैयार कर रखा है, जो इसी को मैं इस पे सेट करूंगा। ओके, तो हम आयरन से भी इसको सेट कर सकते हैं और हॉट गन से भी। तो मैं बेसिकली हॉट गन से ट्राई करता हूँ, हो जाएगा वैसे। अगर आप भी हॉट गन से लगा रहे हैं इस पे चार्जिंग सॉकेट, तो नॉर्मली आपको ज़्यादा कुछ नहीं करना है। पहले तो
इस सेक्शन पे ही हीटिंग मारनी है, इधर नहीं, क्योंकि इधर माइक है। और जब आपको लगे कि ये थोड़ा पिघल चुका है, सेट हो जाएगा, तो उस पर चार्जिंग सॉकेट रख दें, क्योंकि चार्जिंग सॉकेट पर अगर हीट पड़ा तो ये जल जाएगा। ओके, एक बार ट्राई करता हूँ मैं। अगर नहीं होगा तो फिर हम आयरन की मदद से ही करेंगे, फिर तो बाकी आयरन से हो जाएगा। ओके, तो पहले मैं इसको सेट करता हूँ। ओके फ्रेंड्स, तो ये सेट हो चुका है, देख सकते हैं। अब हम इसे थोड़ा सोल्डिंग कर देंगे ताकि ये पॉइंट्स अच्छे से सोल्ड हो जाएं इसके। ओके, तो ये सेट हो चुका है। ओके, तो सारे पिंस बढ़िया से सेट है। अब हम इसे चेक कर लेते हैं कि ये सही हुआ है कि नहीं। ओके, तो चालू हो चुका है चार्जिंग।
ओके फ्रेंड्स, तो इसका चार्जिंग कंप्लीट हो चुका है। ओके, तो आई होप कि वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रहे। तो गाइस मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में। आज के लिए बस इतना ही, धन्यवाद।